20 रुपए मेरे सोशल मीडिया की कमाई है दोस्तों। देख 200 रुपए मेरी गाने की कमाई। यूट्यूब वाले दादी के प्रति तू एक बात बता, तूने इतने रुपए कमाए कितने दिन में? एक दिन की नहीं, 1 घंटे की नहीं, ये 20 रुपए 1 मिनट की कमाई है। ये मेरी भी कोई 2-4 घंटे की कमाई नहीं है, ये सिर्फ एक राउंड की कमाई है। नमस्कार झाटू, आज की वीडियो में पेलने वाला है यूट्यूब वाले बाबा को। ये अपने आप को यूट्यूब का गुरु समझता है। दोस्तों ये लोगों को तो लाखों रुपए कमाने का वादा करता है, लेकिन खुद कितने कमाता है? 20 रुपए मेरे सोशल मीडिया की कमाई है दोस्तों। लोग सालों मेहनत करके 20 रुपए कमाकर क्या कर लेंगे? एक काम कर, तू ये दोनों नोटों की बात ही बना और पीछे घुस ले और शांति से सो जा और फालतू का ज्ञान मत दे यूट्यूब पर। और हाँ, तुम तो सब्सक्राइब कर लो। तुम कहाँ जा रहे हो? सब्सक्राइब